हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू रियल स्टोरी इन लाइफ में। आज आप लोग को दिखाएंगे कि वाइपर का जितना ज़्यादा सिस्टम होता है, जो भी होता है सिस्टम, वो कैसे किस तरह से यूज किया जाता है। चलिए आइए आप लोग को दिखाते हैं वाइपर का सिस्टम जो यूज किया जाता है कार में। ये देखिए, फर्स्ट ये है, यहाँ पे सारा सिस्टम है, मिक्स है, ऑफ है, इनटू है, लो है, हाई है, ये सारा है, रियर है। ये जो यहाँ पे दिया रहता है ये पीछे का वाइपर के लिए रहता है। ये जैसे ऑफ है, ये ऑन है, ये जैसे हम ऑन करेंगे तो ये पीछे का वाइपर स्टार्ट हो जाएगा। ये आप देख सकते हैं पीछे का वाइपर चल रहा है। और फिर उसके बाद आप इसको ऑफ कर सकते हैं। फिर उसके बाद ये है मिक्स, जिसमें कि आगे का वाइपर चलेगा, एक बार चल के फिर उसके बाद बंद हो जाएगा। फिर उसके बाद है इनटू, मतलब थोड़ा ज़्यादा। फिर उसके बाद है जैसे कि ज़्यादा बारिश हो रहा है तो उसमें आप हाई कर सकते हैं, जो कि बहुत तेज़ी से चलेगा। फिर उसके बाद आप जैसे कि शीशा में गंदा लगा हुआ है तो उसको आप पानी से साफ़ करने के लिए इस तरह से ऊपर की ओर खींचेंगे तो वहाँ पर से पानी निकलता है और ये अच्छे तरीक़ा से साफ़ होता है। और आप लोग को ये बता दिए, और अगले पार्ट में आप लोग को बताएंगे कि किस तरह से ये जो सिस्टम होता है, लाइट का सिस्टम, किस तरह से जलता है, किस तरह होता है, ये सारा आप लोग को बताया जाएगा। कृपया इस चैनल को सब्सक्राइब करें, और इस चैनल को सब्सक्राइब करें, घंटी बजाएं और लाइक करें, जो कि आप लोग को मैं और अच्छा से अच्छा तरीके से वीडियो दे सकूं और बना के आप लोग को पेश कर सकूं।